कुछ दिन पहले की बात है, हमारे पास एक फॉर्च्यूनर E4 मॉडिफिकेशन के लिए आई थी। इस गाड़ी को हम लोग E4 से लेजेंडर में कन्वर्ट करने वाले थे। आज इस गाड़ी का काम कंप्लीट हो चुका है। आइए आप लोग को भी दिखाते हैं कि हम लोग इस गाड़ी में कैसा काम किए हैं। सबसे पहले इस गाड़ी को व्हाइट से ब्लैक में कन्वर्ट करके इसके पुराने वाले एलॉय व्हील को खोलकर इसमें खतरनाक सा दिखने वाला एलॉय व्हील को लगाए हैं। इस गाड़ी को हम लोग पूरे तरीके से माफिया लुक देने का कोशिश किए हैं। इस गाड़ी को बनाने में हम लोगों को लगभग 15 से 20 दिन का समय लगा। और बात करें गाड़ी के इंटीरियर का, तो हम लोग इसमें फुल कस्टमाइज इंटीरियर बनाए हैं। आप लोग गाड़ी का कस्टमाइज सीट और इंटीरियर देख सकते हैं कि कैसा लग रहा है। इस गाड़ी के रूफ में हम लोग स्टार लाइट लगाए हैं, जो कि रात में जलने के बाद कुछ ऐसा दिखता है। उसके बाद इस गाड़ी में एम्बियंट लाइट लगाने के साथ साथ इसमें टेस्ला इंस्पायर्ड एंड्रॉइड सिस्टम भी लगाए हैं।